ਭਗਦੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਵੱਲੋਂ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਅੱਜ ਮੇਰਾ ਸਾਥ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਕੈਲਗਰੀ ਤੋਂ ਅਜੀਤ ਜੀ, ਮਾਨ ਜੀ, ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਜੁੜ ਰਹੇ ਨੇ ਸਬਦੀਸ਼ ਜੀ, ਦਿਲਰਾਜ ਜੀ ਅਤੇ ਸੀਪੀ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਤੁਹਾਡੇ ਸਭ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਜੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ। ਡਿਬੇਟ ਨੰਬਰ 2 ਚ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ। ਲਗਭਗ 11 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ 12 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਹੁਣ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਕਰਫਿਊ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। 12 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਇੰਟਰਨੈਟ ਸੇਵਾ, ਟੈਲੀਫੋਨ ਸੇਵਾ, ਈਵਨ ਕਿ ਜੋ ਹੁਣ ਸੁਣਨ ਚ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਨਿਊਜ਼ ਪੇਪਰ ਤੱਕ ਜਾਂ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਉੱਤੇ ਵੀ ਬੈਨ ਲਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਵਾ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਤਾਂ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦਾ ਚੌਥਾ ਥੰਮ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਬੈਨ ਲਾਉਣਾ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇੰਡੀਆ ਸਰਕਾਰ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਤੇ ਕੁਸ਼ਚਨ ਜ਼ਰੂਰ ਉਠਾਉਂਦਾ ਵਾ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਜਾਣਾਂਗੇ ਕਿ ਜੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਵਾ, ਉਹ ਚ ਕੁਛ ਹਕੀਕਤ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਫੈਲਾ ਕੇ ਫੁਸਲਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਏਜੰਡਾ ਜਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਬਦਲੇ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ ਉਹ ਤੇ ਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਭਲਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਵਾ? ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦੇ ਜਵਾਬ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਅੱਜ ਦੀ ਡਿਬੇਟ ਤੋਂ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਬਦੀਸ਼ ਜੀ ਤੋਂ। ਸਬਦੀਸ਼ ਜੀ, ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ, ਦੇਖੋ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਜੋੜ ਕੇ ਜਦੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਦੋ ਰਾਵਾਂ ਨੇ ਕਿ ਦੋ ਨਵ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਲਕ ਜਿਹੜੇ 1947 ਚ ਬਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਹੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਸਵਾਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਦੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨੀ ਸੀ ਜਿਹਦਾ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਅਗਲਾ ਮੁੱਦਾ ਤੁਸੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪ੍ਰੈਸ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦਾ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਜੇ ਇੰਟਰਨੈਟ ਸੇਵਾ ਮੁਲਤਵੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ, ਵਟਸਐਪ ਬਾਰੇ ਸਵਾਲ ਉਠਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਫੇਸਬੁੱਕ ਦੇ ਸਵਾਲ ਉਠਾਏ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਤਾਂ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਤਾਂ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਇਹਦੀ ਦੁਰਵਰਤੋਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮੀਡੀਆ ਹੈ, ਅਖਬਾਰ ਹੈ, ਚੈਨਲ ਹੈ, ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਗੈਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਇੱਕ ਵਟਸਐਪ ਵਰਤਣ ਵਾਲੇ ਸਧਾਰਨ ਨੌਜਵਾਨ ਜਿੰਨਾ ਗੈਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਉਹ ਅਫਵਾਹ ਫੈਲਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਫ਼ਰਤ ਫੈਲਾਉਣ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੋਵੇ। ਪਰ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਆਮ ਇੰਟਰਨੈਟ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਦੀ ਲੈਵਲ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਜਾਵੋਗੇ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹੀ ਨਿਕਲਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੀਡੀਏ ਨੂੰ ਗੈਰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਮੰਨੀ ਬੈਠੇ ਹਾਂ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੀਡੀਏ ਨੂੰ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਜਾਣਨ ਵਾਲੀ ਹੈ ਔਰ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਝ ਵਾਪਰ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਸਾਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅਖਬਾਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜਾਣਨ ਲਈ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਅਖਬਾਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਸਾਨੂੰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜਾਣਨ ਲਈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਅਖਬਾਰ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੋਣ ਨੈੱਟ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਗ੍ਰਹਿ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਕੁਝ ਅੰਕੜੇ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੇ ਕਿ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਏ ਨੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਇਲਾਜ ਕਰਵਾ ਕੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਚਲੇ ਗਏ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਲੋਕ ਰਹਿ ਗਏ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਹਾਲੇ ਵੀ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਸਟਿਲ ਇਲਾਜ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਉਹ 200 ਕੁੱਝ ਲੋਕ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਹਾਲੇ ਵੀ ਇਲਾਜ ਅਧੀਨ ਨੇ। ਪਰ ਜੇ ਅਸੀਂ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਲੋਕਲ ਮੀਡੀਆ ਇਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਕਿ 2010 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਛੜੇ ਵਾਲੀ ਬੰਦੂਕ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਨਾਲ 500 ਦੇ ਕਰੀਬ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਇੱਕ ਜਾਂ ਦੋਨੋਂ ਅੱਖਾਂ ਜਾ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ 10-11 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ 130 ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਸਾਡੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਏ ਬੱਚਿਆਂ ਬਾਰੇ, ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਬਾਰੇ ਦੱਸਿਆ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਪਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਕਿੰਨੇ ਅੱਖਾਂ ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਘਾਤਕ ਹਥਿਆਰ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਅੱਖਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਲੈ ਲੈਂਦਾ। ਜੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤ ਕਰਨ ਲਈ ਹੀ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ ਬੰਦੂਕਾਂ, ਤਾਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਐਸੀਆਂ ਬੰਦੂਕਾਂ ਦਾ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਲੈ ਲਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਕਰੇ। ਜੇ ਸਾਡਾ 10 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਿਲਸਿਲਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਹੀ
गैर मनुखी तरीके दे नाल कश्मीर दे नौजवानों दे उत्ते एक तरह नाल जुल्म कर रहे हैं। मैं यह नहीं कहता कि तुम टैरिस्टा नाल की बिहेव करते हो जो कोई मिलीटेंट शब्द इस्तेमाल करता उन्हां नाल की बिहेव करते हो, पर उस तरह की गोली तुम एक इकट्ठ दे विच आए नौजवानों दे उत्ते जिहड़े अपनी गल करनी चाहते हैं, बेशक वो आजादी का ही नारा क्यों ना ला रहे होना उत्ते सेम गोली नहीं चलाई जा सकती, उदा भी घातक गोलियां नहीं चलाई जा सकदियां, पर दिल्ली का मीडिया इन्हों आम तौर पर पेश नहीं करता और दिल्ली का मीडिया एक नैशनलिज्म का शिकार है, उसके कश्मीर के लोगों के उत्ते जो कुछ वापर रहा वो आम तौर पर अनडिट हो जाता है। यह गल सू जानने की लड़ है और यदा फायदा सीधे ढंग पाकिस्तान को ही होएगा क्योंकि पाकिस्तान के मीडिया राही फिर उधर जो गल्ला सामने आएंगी सारी दुनिया के जिहड़ियां गल्ला भारतीय मीडिया लुकाउण का यत्न कर रहा होगा। दिलराज जी तुसी हमेशा ही इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस दी साइड लेंदे जो या तुसी ए कह सकदे जो इंडियन सिक्योरिटी फोर्सेस दा पक्ष रखदे जो कि बनदा भी है, क्योंकि मैं भी कुछ वीडियो वेखे ने जिथे कि जवानां ते कश्मीर दे लोकां द्वारा अटैक किया जा रहा है तो भज रहे ने जबकि उन्हें हथियार भी ने चाहते थे हथियार चला सकते सी पर नहीं चला रहे। दूजे पासे इदां दे वीडियो भी वेखण नूं मिलते हैं जिथे जवानां द्वारा अत्याचार हो रहा है। दिलराज जी तुहाडे तो जानना चाहूंगा मीडिया से बैन की ए डेमोक्रेसी है? सरदीप जी बिल्कुल मैं नहीं लगता कि मीडिया को बैन करना चाहिए, चाहे लोकल मीडिया हो चाहे नैशनल मीडिया हो चाहे इंटरनेशनल मीडिया हो तक मैसेज पहुंचना बहुत जरूरी होंगे कि उन्होंने इर्द गिर्द उन्होंने एरिए चल रहा है। जिदा कि गल् निकल के सामने आई थी कि जम्मू कश्मीर गवर्नमेंट ने कई मीडिया हाउसिस जो लोकल मीडिया हाउसिस है उन्होंने कहा कि तीन दिन कोई अखबार ना छापे, कि कई टीवी चैनल जेडे लोकल से उन्होंने भी उन्होंने भी कनैक्शन कट दिए गए हैं या उन्होंने भी किसी ना किसी रोक कर दी गई है कि वह भी कोई भी न्यूज जी लोकल लैवल की हैगी है वो पब्लिक ना करे। बड़ा ये एक मंदभागी गल हैगी है, बिल्कुल इन मंदभागी गल कहा जा सकता है क्योंकि मीडिया की आजादी डेमोक्रेसी का एक मीडिया आप चौथा स्तंभ कहने मीडिया की आजादी से जिथे भी ऐसा का कुछ बैन इंपोज होएगा मैं समझदा कि वो अपने आप में ही एक त्रासदी होएगी, लोगों को सच्चाई कभी पता नहीं चल सकती। पर कल एक बड़ा एक हैरानीजनक बयान आता है अमिताभ मत्तो का जेडे जम्मू एंड कश्मीर चीफ मिनिस्टर महबूबा मुफ्ती है उन्होंने टॉप एड गिने जाते हैं, उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर सरकार ने कित भी कोई मीडिया से पाबंदी नहीं लाई, ये सारे रूमर्स है। पर जे आप कुछ उसे अखबारों के ओनर की गल करिए एडिटर की गल करिए चीफ एडिटर की गल करिए उन्होंने वालों साफ से स्पष्ट कहा जा रहा है कि कितने ना कितने बैन लगा हुआ है उसे लोकल चैनल्स भी नहीं आते पे, ये अपने आप में एक कॉन्ट्राडिक्टरी चीज है। पर इन वन दो मेरे पूछा जाए कि मीडिया से बैन होना चाहिए कि नहीं, 200% मेरा जवाब यही होगा कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए, एक बहुत मंदभागी घटना। बदली की गल सामने आई पर मुख्यमंत्री का कोई रोल नहीं, अखबारों के दफ्तर जाके गिरफ्तारी करो तो फड़न तो बाद सवेरे सारिया रिहा कर दे, जिसे अखबार प्रिंट होगी प्रेस के जाके दखल अंदाजी करो, चैनलों के कलैक्शन कट देवो तो बाद दे ये कहो कि सब कुछ लोकल लैवल से हो गया मुख्यमंत्री के ध्यान के लिए, तो मैं कहांगा जो पहले दिन लोकल लैवल से भी हो गया कि अज तक भी मुख्यमंत्री के ध्यान के लिए नहीं कि मीडिया के नाल कश्मीर के की वापर रहा, जे अज तक भी ध्यान के लिए नहीं तो फिर भारतीय जनता पार्टी के PDP की सरकार उसे किवें रन कर रही है जिसे मुख्यमंत्री ने यही जानकारी नहीं कि उसे मीडिया के नाल की बीत रही है, मेरा भी ख्याल उन्होंने कंसेंट तो बिना होया। अरे ना जनाब फैजल जी जुड़ चुके ने जो पाकिस्तान का भी पक्ष रखेंगे, फैजल साहब शो में स्वागत है आपका जी। सत श्री अकाल बाजी। सत श्री अकाल जी। फैजल साहब जानना चाहूंगा आपसे कि पाकिस्तान बहुत ही बड़ी सीधे तरह से पहली बार इतने साफ सुथरे तरीके से जो कश्मीर में हो रहा है उसकी सपोर्ट कर रहा है, इवन की कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जिनपे की पाकिस्तान पे बैन भी है वो भी कश्मीर पे सपोर्ट कर रही है,
उसके बावजूद भी पाकिस्तान उनपे उन कश्मीर के मुद्दे पे बड़े ही अलग तरीके से इस बार सामने आया। क्या कहना चाहेंगे आप, या क्या कहना चाहेंगे आप पाकिस्तान का, पाकिस्तान गवर्नमेंट या पाकिस्तान के लोगों के बारे में? सर जी, पहली गल तो यह कि मैं थोड़ा सारा एक मिनट देना है, तुसी मीडिया की गल की है कि पहला तो मैं थोड़े को सवाल पूछना चाहता कि तुसी कह रहे हो कि मीडिया अजकल फ्री नहीं है, जम्मू कश्मीर मीडिया कदों फ्री रहा है? जे मीडिया फ्री होंदा उत्थे ते तुसी समझ सकते हो कि जिहड़ी सिचुएशन अजकल उत्थे मतलब क्रिएट हो रही है ए होनी सी? एक चीज, दूजी चीज ये है तुसी ये कह रहे हो कि जम्मू कश्मीर मीडिया कदी फ्री नहीं सी? जी हाँ, कदी भी नहीं सी जी, खोल के नहीं सर, ओदा एक स्टैंडर्ड तुसी ले लो ना, जे मीडिया फ्री सी उत्थे मतलब ये खुल के उन्हां तुसी मतलब जिहड़ियां रिपोर्टां छपियां उहदे ते गवर्नमेंट ने अमल कीता है, फिर वह थोड़ियां जिहड़ियां एमनेस्टी इंटरनेशनल हो गई या इंटरनेशनल कमीशन ऑफ रेड क्रॉस हो गई, उन्हां दीयां रिपोर्टां इतनियां कॉन्ट्रडिक्ट क्यों की? थोड़े अपने इंडिया के इतने राइटर्स हैं, बरखा दत्त हो गई, अरुंधति राय हो गई, मतलब जिहड़ी गवर्नमेंट क्लेम करती है मकबूजा कश्मीर विच उहदे तो जिहड़े ए राइटर्स हैं इन्हां दे मतलब जिहड़ी कहना है इन्हां दी सेइंग्स हैं दे आर क्वाइट डिफरेंट। अच्छा, एक चीज़ होगी, दूजी चीज़ यह है कि सोचने वाली गल यह है, विचार वाली गल यह है कि किस वजह तो उत्थे मीडिया ते पाबंदी लग रही है, ठीक है। अच्छा, उस बाद तुसी गल की थी पाकिस्तान की, पहली गल यह कि मैं कोई पाकिस्तान गवर्नमेंट की तरफ इतने नहीं बैठा, मैं तो मतलब अपने बिहाफ उत्ते है जी, जितना मेरा नॉलेज है उसके उत्ते मैं मतलब कमेंट कर दें। हाँ, यह मैं थोड़ा जरूर दस दाँगा कि आम पाकिस्तानी, मैं एक आम पाकिस्तानी है, आम पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के मामले ने पाकिस्तान चो किवें विद है? सर जी, उसका बड़ा हुण तुसी सवाल किया है कि पाकिस्तान विच इतनियां टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशनस हैं या मतलब डेफिनेटली हैं, मैं बिल्कुल एक क्लेम कर रहा है पाकिस्तान विच, लेकिन इस वक्त तुसी जिस टाइम भी कश्मीर विच थोड़ा सारा इशू बनता है, इंडियन मीडिया पर्टिकुलरली पाकिस्तान नूं अटैक करता है, ठीक है, खुल के अटैक करता है पर्टिकुलरली पाकिस्तान नूं ते अगों फिर ISI नूं ते ओह कहिंदे आ जनाब सारा इन्ने कीता है, लेकिन पिछले कुछ अरसे तो तुसी भी वेखदे पे पूरी दुनिया वेख रही है पाकिस्तान हैज़ इट्स ओन प्रॉब्लम्स एंड दे आर अ लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स। अच्छा, हुण तुसी बुरहान वानी की मिसाल ले लो, ठीक है, हुण ओह पाकिस्तानी है, ओह उत्थों दा लोकल है, ठीक है, इंडियन जिहड़ी उत्थों इंडियन आर्मी उत्थे जितनी मौजूद है, तुसी इह वेख लो 1948 तो लैके हुण तक अजे तक भी इंडियन गवर्नमेंट ते हुण ते BJP दी गवर्नमेंट ने तो कोलेशन गवर्नमेंट बनाई हुई है महमूदा मुफ्ती गालबन उन्हां दा नां है, PDP दी गवर्नमेंट नाल, ते अजे तक भी यो मतलब सिचुएशन नूं प्रॉपरली कंट्रोल नहीं कर सक पा रहे उत्थे, ठीक है, ये जितनी उत्थे प्रॉब्लम है कश्मीर विच इंडियन गवर्नमेंट दी अपनी पैदा कर दे। हाँ जी, हाँ जी, सर एक पाकिस्तानी के तौर के उत्ते जो तुम एक गल का जवाब दो, तुम मकबूजा कश्मीर जो शब्द इस्तेमाल कर दे तो इजहार है वो इंडियन कश्मीर बारे इस्तेमाल कर दे, उधरले कश्मीर में तुम आजाद कश्मीर कहने इंडिया ने उन्होंने मकबूजा कश्मीर कह दिता, कि भारत से पाकिस्तान दोनों मुल्क एक एक कश्मीर को अटुट अंग कह या दूसरे को आजाद कह के अपने आप तो गलत नहीं, असी कश्मीरियों 48 तो बाद वंड नहीं दिता उन्हों का ही अधिकार नहीं कि वो कट्ठे रहन, कि पाकिस्तान इदा का कदे भी कोई बयान अज तक नहीं आया, वो भारतीय कश्मीर से जो कुछ वापरता वो बारे बहुत बोलते हैं, पर जो सो कॉल्ड आजाद कश्मीर है जिन्हें इंडिया मकबूजा कश्मीर कहता मनुखी अधिकार का जो कहान हों, मेरा नहीं ख्याल कभी पाकिस्तान ने भी विरोधता की होट्रोल कर यत्न किया हो कोई दखल अंदाजी की हो इधरले कश्मीर से जरूर दखल अंदाजी कर दिया ने पाकिस्तान भी। मैं एक बार मान साहब जरूर वेच लेना चाहूंगा, मान साहब। हाँ जी, मैं सारी गलबात सुनी हैगी, बड़े वधिया विचार जे आ रहे हैगे ने। आपने पहलों मीडिया की गल की सी, उत्थे करफ्यू लगाया गया है, जदों सरकारां कोई चीज़ लोगों को नहीं दिखाउणी चाहुंदियां उस वेले मीडिया ते बैन कर दियां हैगियां, जिहड़ा मीडिया का गला घुटना लोगों का गला घुटना हुंदा। दूसरी गल जिहड़ी हैगी है, हिंदुस्तान का जिहड़ा मीडिया वह कदे भी फेयर नहीं रहा है, घट गिणतियां दे नाल हमेशा ही धक्का हुंदा रहा। तुसी पिछले दिनों तो देख लो,
कई सालों तो ही आ कश्मीर दे विच जो कुछ हो रहा इंडियन मीडिया वो बारे कदे भी पॉजिटिव रिपोर्टिंग नहीं करता है। ये आपां नूं वेखण दी लोड़ हैगी आ आवाम भावें पाकिस्तान दा होवे भावें इंडिया दा होवे आवाम दे मसले नहीं हुंदे ये सरकारां दे मसले आ। सरकारां अपने आप नूं स्टेबल करन दे लई अपने जिहड़े मिज़ाइल हुंदे आ उहनां दे जदों ओह उहनां दे भारू हो जांदे आ इहो जिहे हालात जिहड़े आ उत्थे कश्मीर दे विच जां पंजाब दे विच जां होर किसे स्टेट नैक्सल लाइट दे रौला पा के वह मसले खड़े कर दिंदे हैं। असली प्रॉब्लम जिहड़ी हैगीआं उह सरकारां जिहड़ीआं इमानदार नहीं हैगीआं भावें उह पाकिस्तान दी होवे भावें हिंदुस्तान दी होवे उहनां दे अपने मसले हैगे आ। अज कश्मीर दे विच अचानक ही करफ्यू लाउण दी क्यों लोड़ पै गई हैगी आ क्योंकि कोई मसला ये बिहाइंड द सीन कुछ चल रहा है जिन्हों इन्होंने निपरे चढ़ाने के लिए यहोजे हालात बनाए है। सो आपां खबरदार होने की लोड़ हैगी बहुत केयरफुल होने की लोड़ हैगी। आपां बहुत बारी वेख्या है जो पंजाब दे विच कहिंदे जी खालिस्तान की मूवमेंट है जदों जी करदा यह कहिंदे जी जदों जी करदा इहनूं भांबड़ बना के लै आउंदे हैगे आ जदों जी करदा नैक्सलाइट मूवमेंट का रौला पा के उहनां नूं उजागर कर दिंदे हैगे आ इवें ही कश्मीर दे विच करदे हैगे आ। सरकारां नूं सानूं लोकां नूं सरकारां दे अगे खड़न की लोड़ है इन्हां नूं क्वेश्चन करन की लोड़ हैगी आ वे तुसीं लोकां नूं आवाम नूं बेवकूफ ना बनाओ। जवाब केंद्र दी भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली सरकार नूं भी देना चाहिए जम्मू कश्मीर की सांझे फ्रंट की सरकार नूं भी देना चाहिए जिहदे च भाजपा ते पीडीपी दोनों रल के राज कर रहे हैं। मीडिया के उत्ते करफ्यू की जरूरत पैगी थी तुसीं लोकां दी सरगर्मी रोकण लई करफ्यू ला सकदे हो इहदे च कोई बहुत वड्डी गल नहीं पर बेसिक गल है कि तुसीं मीडिया से करफ्यू ला के लोकां दी जो आवाज है उहनूं लोकां सामने नहीं आउण देना चाहुंदे। फिर जे पाकिस्तान दे हक दे विच कुछ लोग खड़े हुंदे ने जां उह इधरों गए लोकां नूं पुछदे ने कि तुसीं हिंदुस्तानी हो तां फिर सानूं बड़ा इतराज हुंदा पर हिंदुस्तानियों नूं जानण दा हक होना चाहीदा कि कश्मीर दे विच की हो रहा तुसीं मीडिया ते सेंसर दे खिलाफ से साडे कोलों जो हक खोहंदे हो तां उहदा खमियाजा आखिरकार कश्मीर ही नहीं भुगतेगा और पूरे इंडिया में भुगतना पड़ेगा क्योंकि पाकिस्तान जरूर सपोर्ट करेगा और उन्होंने गलों जिन्हों गलों के नाल जम्मू कश्मीर के हालात खराब हो। अच्छा सर जी मैं एक चीज और ऐड करना चाहूंगा पाकिस्तान नूं भी भुगतना पवेगा। मैंने एक छोटी जी गल दा जवाब दे दिओ ठीक है कि इंडियंस जितने हैं मेरे काफ़ी फ्रेंड्स इंडियंस हैं वो हमेशा कहते हैं कि कश्मीर जिहड़ा है भारत का अटूट अंग है ठीक है। मैं अज तक इस चीज़ की नहीं समझ आ रही कि वह किहड़ा क्लेम है जिद्दी बेस से मतलब इंडियंस क्लेम करते हैं कि कश्मीर जिहड़ा है वह भारत का अटूट। अगे मेरे भाई ने बड़ी सोहनी गल की कि पाकिस्तानी गवर्नमेंट होर क्लेम करती इंडियन गवर्नमेंट होर क्लेम करती है। इट्स ट्रू कि सब तो पहलों ये समझना चाहिए सोचना चाहिए जेडे कश्मीरी है वो की चाहते हैं ठीक है। अच्छा 1948 चो ये मसला शुरू होया ठीक है बल्कि उसकी बैकग्राउंड चो जाओ तो उस वक्त महाराजा हरी सिंह सन। अच्छा हुण महाराजा हरी सिंह ने कहा कि मैं मतलब ऐलान करता है कि मैं इंडिया नाल रलन का ऐलान करता कोई इख्तियार सी नहीं क्योंकि वेखो ना महाराजा रणजीत सिंह की जो हुकूमत सी उन्होंने 1850-60s किस तो ठीक है महाराजा हरी सिंह जो अपॉइंट किया गया सी ब्रिटिश रूलर्स की तरफों ठीक है। चलो बहरहाल उन्हें कर दिता लेकिन उन्होंने सब तो पहलो तो उस वक्त जी मुस्लिम पापूलेशन सी उहदे हालात मद्देनजर रखने चाहिए सन ते क्योंकि जितनी प्रिंसली स्टेट सन उस वक्त लॉर्ड माउंटबेटन ने उन्होंने इख्तियार दिता सी कि वह चाहे कश्मीर नाल अपना चाहे पाकिस्तान नाल रल जाण ते चाहे मतलब वह इंडिया नाल रल जाण। और तुसीं हैदराबाद की मिसाल ले लो हुण हैदराबाद के जिहड़े उस वक्त रूलर सन निज़ाम ठीक है आसिफ जाह गालिबन उन्हां दा नां सी ठीक है उन्होंने कहा कि मैं पाकिस्तान नाल रलना है लेकिन इंडिया ने नाल ही पुलिस ते पैरामिलिट्री फोर्सेस जिहड़े सन उत्थे ला दित्तियां। फैजल जी ठीक फैजल जी आपां कश्मीर ते गल रखीए ते आपां हैदराबाद वल ना जाइए बहुत डिबेट। छोटी जी गल मैं इत्थे जरूर कहनी चाहूंगा क्योंकि मेरे हवाले नाल गल कर रही सर देखो जिहड़ी धारा 370 भारतीय संविधान दे विच कश्मीरी नेतावां जिहदे विच शेख अब्दुल्ला जी भी शामिल सन जिदे राजा हरी सिंह भी शामिल सन उन्होंने कंसेंट नाल जिहड़ी धारा 370 शामिल की गई है वह भारत का अटुट अंग जम्मू कश्मीर बने
इस गल वाल संकेत करती है, पर भारतीय संविधान मुताबिक अज की तरीक तक भी वह साडा अटूट अंग नहीं है। घट्टो घट इस पैनल दे विच मैं यह गल जरूर करनी चाहना, पर मेरा सवाल यही है कि जेडे दो कश्मीर बन गए ने उहदे लई पाकिस्तान लाजमी तौर पर जिम्मेवार है, और तुसीं उहदी जिम्मेवारी नूं जे जिवें मैं भारत सरकार दीआं नीतियां नूं गलत कहना, तुहानूं भी इह कहना चाहीदा कि कबाइलियां दे रूप दे विच हमला करके पाकिस्तान ने जिहड़ी कश्मीर दे लोकां नाल उदों ज्यादती कीती है, ते भारत नूं जे भारत नूं उदों मौका मिल गया जम्मू कश्मीर नूं अपने विच शामिल करन दा, उह गलत सादा ठीक है, इस ते बहस हो सकदी है, पर पाकिस्तान भी एक आजाद कश्मीर दे नां दे उत्ते एक कश्मीर दे उत्ते काबज हो चुका। जे पाकिस्तान इन्ना ही कश्मीरियों का हमैती है तो उहदा पहला पॉइंट यह होना चाहिए कि दोनों कश्मीरियों नूं इकट्ठे किया जाए, पुराना स्टेटस उन्होंने दिता जाए, जम्मू कश्मीर के लोग आपे फैसला कर लेंगे उन्होंने इंडिया में रहना, उन्होंने पाकिस्तान में जाना कि उन्होंने 1948 की पद्धर उत्ते दोबारा आजाद हो जाना, पर तुसीं एक कश्मीर के उत्ते कब्जा करी बैठे उन्होंने आजाद कही जाने, इधरों तुसीं यह कही जाने कि इंडिया कब्जा करी बैठा। मैं समझदा दोनों सरकार कश्मीर के लोगों नाल ज्यादती कर रही ने, एक आजाद कश्मीर कह के कर रही है तो दूसरी अटूट अंग कह के कर रही। भाई तुसीं बड़ी बड़ी सोहणी गल कीती है। एक मिनट, अच्छा एक सेकंड, मैंने एक एक मिनट देना है फैजल जी। एक कॉलर जुड़ चुके ने, मैं एक कॉल जरूर लूंगा, मैं पिछले सोच एक भी कॉल नहीं ले पाया। सत श्री अकाल जी, लास्ट फोर नंबर ने 1939। सत श्री अकाल जी, लास्ट फोर नंबर ने 1939। आई थिंक फॉर सम रीजन कॉल कनेक्टेड नहीं है। फैजल जी, एक गल जरूर पूछना चाहूंगा, तुसी इंडिया उत्ते इल्जाम ला रहे हो, सबदीप जी दे क्वेश्चन ते बड़े जायज ने। थोड़े दिन पहला मेरा एक फ्रेंड पाकिस्तान तो कश्मीर तो वा, उन्हें फेसबुक ते पोस्ट पाई सी फ्री कश्मीर, बट सेम इज वैलिड फॉर पाकिस्तान, फ्री कश्मीर। बड़ी सोहनी उन्होंने गल की, अच्छा मैं उनकी रिकॉर्ड है गल कर रहा सुन लो कि बहुत ज्यादा पाकिस्तानियों भी यह गलत फहमी है कि जे उस वक्त उन्होंने के मतलब यह वोटिंग का हक दिता जाए जेडे कश्मीरी हैं कि तुसी पाकिस्तान नाल रहोगे या हिंदुस्तान नाल रहोगे, हुण दोनों गवर्नमेंट की करप्शन पूरी दुनिया के सामने है। हुण कश्मीरी जेडे हैं, मेरा नहीं ख्याल, मैं कह रहा कि वह पहली गल होर सी कि हुण इस टाइम करंट सिचुएशन में कहन के असी पाकिस्तान नाल रहते हैं। दूजी गल, गलतियां दोनों गवर्नमेंट ने कीतियां, इनफिल्ट्रेशन हुई मुजाहिदीन है, मैं कह रहा मतलब आए हैं, चलो दूजी गल है ना, पाकिस्तान का वह नॉन स्टेट एक्टर एलीमेंट है, तो उदा हम तुम पाकिस्तान में वेख भी लवो कि पाकिस्तान ने गलत पॉलिसीज अपनाइया, तो उदा असी मतलब खमियाजा भी भुगतते पे हाँ। कितने साढ़े 50,000 बंदा साडा मर चुके हैं कुछ पिछले अरसे में, जितने मतलब सुसाइड बॉम्बिंग वगैरह हुई, तो मतलब सारा कुछ। अच्छा हम पिछे रह गई कश्मीरियों की गल, 1948 जो इशू स्टार्ट होया, ठीक है, उस वक्त यह इशू सिक्योरिटी काउंसिल चो गया, सिक्योरिटी काउंसिल चो इशू गया, तो उस टाइम यह डिसाइड होया सी कि जेडे कश्मीरी है उन्होंने वोटिंग का हक दिता जा सी, रिफरेंडम तुसी करा लो, इलेक्शन करा लो, तो उन्होंने को पूछा जाएगा बस तुसी की करना चाहते हो, ठीक है, डेफिनेटली। अच्छा जी तुम गल की है कि जो कश्मीर पाकिस्तान को है, बिल्कुल मैं कह रहा हूं उन्होंने भी सर जितना जी, एक मेरा क्वेश्चन जी, एक मेरा क्वेश्चन है लो रेफरेंडम पे, की तुसी 1948 दे रेफरेंडम नु पाकिस्तान मनूगा? डेफिनेटली मनेगा। आर यू श्योर सर? एक और क्वेश्चन है, आई एम वेरी श्योर सर, तुसी जो 1948 दा सिक्योरिटी काउंसिल दा रेफरेंडम होया सी, ओदा जिहड़ा पहला पॉइंट सी, ओदा फर्स्ट वन पॉइंट नंबर वन सेक्शन ए, ओ तो जानू जो हाँ या ना जवाब दे दो, रेफरेंडम दे सेक्शन ए दा पॉइंट ए, ओ तो जानू जो सर ओथे रेफरेंडम होया है? नहीं नहीं, मैं सिक्योरिटी काउंसिल दे मते दी गल कर रहे हैं, जो मता सी ना ओदे, ओ जो यूएन दा मता वा ओदे सेक्शन वन दे पॉइंट ए तो जानू जो? नहीं नहीं, मैं नहीं जान सर। पॉइंट बी तो जानू जो? नहीं मैं नहीं, तो तुसी एक्सप्लेन कर दियो। मैनू लग मैनू जो लगदा ना सर, मैं तुहानू थोड़ा दसा, तुसी ओ रेफरेंडम पढ़िया नहीं, उस आई मीन ओ मता पढ़िया नहीं, क्योंकि जे तुसी ओ पढ़िया हुंदा, पहली यूएन दी शर्त सी पाकिस्तान दा कोई भी नैशनलिस्ट आर्मी या सिविलियन उन्हां नू कश्मीर तो बाहर निकलना पऊगा, फिर ओ जांदे ने पॉइंट टू ते जिथे ओ इंडिया नाल गल्लां करदे ने, लगभग 17 to 18 पॉइंट ने उस मते विच, उहदे विच रेफरेंडम करोना सारा कुछ ऑर्गेनाइज करना उसकी जिम्मेवारी भी इंडिया नूं दित्ती सी, इंडिया दे असीं छड्डदे आ, पर सेक्शन 1 दा ए बी सी तीनों विच पाकिस्तान नूं बाहर निकल तो क्या सी, जो अजे तक पाकिस्तान नहीं निकलिया, ते शायद उस मते दी गल असीं रहण दीए।
सर जी एक छोटी जी मैं एक एक सेकंड मैं हूँ इतने गल करांगा पाकिस्तान की टोटल आर्मी जी है ठीक है पैरामिलिट्री फोर्सिज मिला के तकरीबन 7-1 लाख बनती है ते इंडिया की जी फौज है 5 लाख तो ज्यादा सिर्फ कश्मीर विच है। देखो, सर, सर, तुसी रह, तुसी मते की गल की सिक्योरिटी काउंसिल की मैं तुम्हें मता ईमेल कर सकता मैं दे दो पढ़ लियो आप एकदम फिर डिबेट कर लेंगे पर डबल चेक कर लियो यूएन ने पहला पाकिस्तान को आजाद कश्मीर तो निकलने वास्ते आख्या वा फिर यूएन ने इंडिया ने गल की जो तुम अज तक नहीं निकले। हरप्रीत जी मैं गल नहीं गल करनी चाहना है फैजल साहब ने जो किया है बड़ी वधिया गल की हैगी लैट द पीपल डिसाइड वो भावें कश्मीर पाकिस्तान के जोड़ा है जा, इंडिया के हैगा जे पाकिस्तान वाले कश्मीर के नहीं निकले तो इंडिया वाले कि निकले है लैट प कश्मीर इज डिसाइड वट दे वॉन्ट है उन्होंने सारियानू उ रेफरेंडम हो यूएन इंटर इंटरफियर करके वो जो भी जोड़े मसले है उन्होंने एक ना एक दिन टेबल पर बैठ के उन्होंने क्योंकि इदा कतल करके लोगों के उत्ते जुल्म करके दबाया नहीं जा सकता है जिन्ना जिन्ना ज़्यादा दबाओगे जिन्ना ज़्यादा जुल्म करोगे उन्ने ज़्यादा भुड़कूगे अज दुनिया सारी दे रौला पै चुका भी कश्मीर के कितना जुल्म हो रहा है लुकोया लुकना नहीं है भावें मीडिया को बैन कर भावें किसी भी बैन कर लैन ये लोगों के सामने आना ही आना है ये एक ना एक दिन लोगों ने ही डिसाइड करना भी कश्मीर जोड़ा है इंडिपेंडेंट होना आजाद होना या उन्हें पाकिस्तान ना रलना या उन्हें इंडिया ना रलना ये उन्होंने डिसाइड कर दो ना कि आप डिसाइड करिए भी हाँ जी वो पाकिस्तान ना रलूगे या इंडिया ना रलूगे ये एक ना एक दिन लोगों ने लोगों ने आप अपना फैसला करना ये कला उ नहीं हुण खालिस्तान की गल उठती हैगी पंजाब दे विच उन्होंने भी एक ना एक दिन होर स्टेटा दे विच इंडिपेंडेंस की आजादी दी आवाज़ा उठदी है पाकिस्तान दे विच भी बलोचिस्तान जां होर आवाज़ा उठदी है ये लोगों ने अपने मसले आप नजिठने है भावें वह किसी भी लैवल के उत्ते नजिठण सो आपां नूं जिहड़े लोगों हक हैगे आ वो देने पैने असी जिहड़ियां अज दियां सरकारां भावें पाकिस्तान की होवे भावें हिंदुस्तान की होवे वो लोगों के हकों नूं दबाउंदियां लोगों के उत्ते जुल्म कर दियां लोगों नूं बोलन नहीं दिंदियां लोग जो कहना चाहते या जो मंगना चाहते मंगन नहीं दिंदियां सो जि किन्ना क चिर यह काम होगा एक ना एक दिन बंद हो के रहना ये होना भी चाहिए है अपनू आपू ये हक के खड़ना चाहिए ये बारे गल करनी चाहिए हैगी है जम्मू कश्मीर बैठा इको तरीके बिहेव नहीं कर सकते इको नजरिए नहीं देख सकते भारतीय संविधान के खिलाफ हो सकते हो तुम कह सकते हो संविधान ही रॉन्ग है पर भारत गैर संविधानक तरीके नहीं बैठा सवाल यह है कि जी रायशुमारी करवाई जानी थी इंडिया ने नहीं करवाई बाद चावांगे पाकिस्तान ने कश्मीर चो निकलना सी जो अजे तक नहीं होया कल्ले इंडिया नूं किद्दां ब्लेम करदे जो सर जी सब तो पहलो एक सैकंड जे इंडिया इतना सिंसियर है तो इंडिया अपनी आर्मी अद्धी कर दे उत्थे जेड़ा अपना आजाद मीडिया उन्हूं एक्सेस दे देवे। अच्छा दूजी गल ये है कि पाकिस्तान ने मतलब तुसी कह रहे हो कि जेड़ा कब्जा कीता है कश्मीर उत्ते उत्ते पाकिस्तान की आर्मी कितनी है चलो 1/3 कश्मीर का हिस्सा पाकिस्तान को पाकिस्तान की आर्मी कितनी है थोड़े को 6 लाख फौजी उत्थे हैं ते स्टिल वेख लो कंट्रोल नहीं कर सकी इंडियन गवर्नमेंट पर तुसी 1948 दे मते दी गल तुसी उदों तक ना करो ना जदों तक अपने फौजी पुल ना कर लो हरप्रीत जी जरा पुलिस बन गल करंदे हो देखो हरप्रीत साहब जिहड़ी तुसी गल कीती है पहली गल तां जिहड़ी असल प्रॉब्लम दी जड़ है कि पाकिस्तान चाहुंदा है कि हर गल दे विच हर दुनिया दे प्लेटफार्म दे उत्ते सानू हिंदुस्तान दे बराबर खड़ाया जावे जे हिंदुस्तान दी आर्मी बहुत ज्यादा तो हिंदुस्तान का बॉर्डर भी बहुत लंबा
ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਗਿਣਤੀ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿ ਸਾਡੀ ਆਰਮੀ 7 ਲੱਖ ਹੈ ਇਹਦਾ ਵੀ ਏਡ ਨਹੀਂ ਆ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਿਆ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਤੁਸੀਂ ਇਮਾਨਦਾਰ ਸੋਚ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਪਸ਼ਟ ਜੋ ਇਨਸਾਫ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੇ, ਕਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੋ ਕੁਛ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਵਾਸਤੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਜੇ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਸੋਰੀ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ ਨਾਰੇ ਤਾਂ ਲੱਗੇ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸਾਡਾ ਰਾਖਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਜਾਣਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਨਾਰੇ ਕਿੱਥੋਂ ਉਪਜੇ ਨੇ? ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੋਰ, ਜਿਹੜੇ ਅਧਿਕਾਰ ਤੁਸੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਕਿਆ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਧੱਕੇ ਨਾਲ ਹੀ ਮਿਲਾਇਆ ਗਿਆ? ਅੱਜ ਰੇਡੀਓ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਕਈ ਥਾਂ ਤੇ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਨੇ। ਅਜੀਤ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਤੇ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਤੇ ਨਾ ਜਾਈਏ, ਅਜੀਤ ਜੀ ਆਪਾਂ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਤੇ ਹੈਦਰਾਬਾਦ ਤੇ ਨਾ ਜਾਈਏ, ਜਦਕਿ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਸਹੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ। ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਸਟੋਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇੱਕ ਤੂਕ ਦੱਸੀ ਆ। ਅੱਛਾ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਉਹ ਉਦੋਂ ਭਾਰਪੂਰ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਰ ਥਾਂ ਤੇ ਇਨਸਾਫ ਪਸੰਦ ਗੱਲ ਕਰੋਗੇ। ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਇੰਡੀਅਨ ਆਰਮੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖ ਗਈ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਟੈਰਿਸਟ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਦਰਜਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹ ਨੀ ਦਿਖਦਾ? ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਹੀਦ ਦਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਪ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਉਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬੁਰਹਾਨ ਵਾਨੀ ਨੂੰ, ਬੁਰਹਾਨ ਵਾਨੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕਿਆ ਉਹ ਜਾਇਜ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ? ਜੇ ਉਹ ਨਾ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਅੱਜ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਕ੍ਰੀਏਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੋਣੀ। ਸਰ ਜੀ, ਇਹ ਹੁਣ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਹਮਲਿਆਂ ਦੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਨੇ, ਕੁਲਭਾਸ਼ਨ ਯਾਦਵ, ਕੁਲਭਾਸ਼ਨ ਯਾਦਵ ਇਹ 2 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਗਾਲੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਨਾਬ, ਉਹਨੇ ਅਜੀਤ ਜੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਦੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਅਜੀਤ ਜੀ ਅਜੀਤ ਜੀ ਫੈਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਵਾਬ ਦਿੰਦੋ, ਫੈਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਗੋ ਅਹੈਡ। ਅੱਛਾ, ਕੁਲਭਾਸ਼ਨ ਯਾਦਵ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਇਹ 2 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਪੜਿਆ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਰਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਆਇਆ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਮਿਨਿਸਟਰੀ ਹੈ ਉਹਨੇ ਆਨ ਕੀਤਾ, ਸਾਡਾ ਨੇਵੀ ਦਾ ਆਫੀਸਰ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਦੱਸ ਦਿਓ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਿਛਲੇ 50 ਸਾਲ 'ਚ ਇਤਨਾ ਵੱਡਾ ਅਫਸਰ ਹੁਣ ਫੜਿਆ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਪਲੀਜ਼ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨ ਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਟਰਪਟ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਪਲੀਜ਼ ਉਹਨੂੰ ਜੇ ਬਾਹਰ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਜ਼ਾਦ ਕੀਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਕੀਤਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਹੁਣ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਇੰਡੀਆ ਕੋਲ ਪ੍ਰੂਫ ਹੈ ਤਾਂ ਦੇਵੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ, ਸਵਾਲ ਇਹ ਹੈ ਸੈਯਦ ਸਲਾਹਉਦੀਨ ਦੀ ਅੱਜ 4 ਦਿਨ 5 ਦਿਨ ਹੋਏ, ਇੱਕ ਬੜੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਇੱਕ ਪੱਤਰਕਾਰ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲਈ। ਸਰ ਮੈਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਸਿਰਫ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਪਲੀਜ਼ ਤੁਸੀਂ ਅਜੀਤ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੂਜੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਜੀਤ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੂਜੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਅਜੀਤ ਜੀ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੂਜੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਤੁਹਾਡੀ ਵੀ ਸਹੀ ਗੱਲ ਨੀ ਹੈਗੀ, ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਦੂਜੇ ਪੈਨਲਿਸਟ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਬਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਸੀਪੀ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ, ਵੀ ਅੱਜ ਉੱਥੇ ਕਰਫਿਊ ਲੱਗਾ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਉੱਤੇ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਹੈਗੇ ਆ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਵੀ ਉਹ ਇੰਡੀਅਨਸ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੈਗੇ ਆ, ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਕਿਉਂ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ? ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਸੈਕਿੰਡ, ਦੂਜੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਜੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਇਨਵੋਲਵ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇੰਡੀਆ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਉੱਥੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਦਿਖਾਵੇ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਕੁਝ ਕੀਤਾ? ਸਰ ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਸਲ ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਕਸ਼ਮੀਰੀ ਯੂਥ ਹੈ ਉਹ ਅਵੇਖ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, 300-400 ਬੰਦਾ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੰਨ ਗਿਆ, ਕਈ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤੇ ਗਏ, ਪਠਾਨਕੋਟ ਵਿੱਚ ਅਟੈਕ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਸਬੂਤ ਦਿੱਤੇ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੰਨ ਗਿਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੰਡੀਆ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਵੇ, ਕਈ ਵਾਰ ਤਾਂ ਸਾਊਦੀਅਤ ਦੇ ਚੁੱਕਾ ਵਾ, ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਮੰਨ ਗਿਆ, ਲਤੀਫ ਉੱਲਾ ਮਹਿਸੂਦ ਦਾ ਨੰਬਰ 2, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਐਨਡੀਐਸ ਕੋਲੋਂ ਫੜਿਆ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ,
पाकिस्तान दे अफगानिस्तान दे बॉर्डर उत्ते 18 कौंसल खाने हैं भारत दे, ओ उत्ते क्यों हैं? कौंसल खाना तो एक भी बड़ा है, ओ उत्ते की कर रहे हैं? अफगानिस्तान जा रहे हो जी, पाकिस्तान को की करा गया? पूरी दुनिया बेनकाब हो चुका वा, हुण समझ जाना चाहिए वा। इंडिया से पाकिस्तान कट्ठे आजाद हुए थे, उस तो बाद अड्ड अड्ड मुल्क बन गए, अज इंडिया कित्थे पहुंच गया, पाकिस्तान कित्थे रह गया, मैनू नहीं लगता कि मैनू कहने की कोई लोड़ हैगी है। अच्छा ठीक, आपां समझिए कि टैरिज्म में किसी का भी भला नहीं होना, वाणी वर्गा जो एक टैरिस्ट है जो उन्होंने शहीद का दर्जा देते पे हो, तो वो अपने आप में एक बहुत बड़ी तराजू अच्छा, है। अच्छा, अच्छा, अजमल साहब, अजमल साहब एक 18 साल का नौजवान उसे एक अटैक करता वा, उसके बाद जब इंडिया डॉजियर देता वा, दसदा वा कि पाकिस्तान का रहने वाला, उदो पाकिस्तान कहता कि नहीं ये साडा सिटीजन ही नहीं है, चाहे वो हिंदू मर्द है, चाहे सिख मर्द है, मुसलमान मर्द है, किसे नहीं मरना चाहिए, जुलम है। ठीक है, और टेररिस्ट है एंड ही शुड बी हैंग। ठीक है, मैं बिल्कुल कह रहा पिछे हूँ जी कश्मीर की तुम गल कर रहे हो सर, जो मसला है वो कश्मीर की लोकल आवाम है, उन्होंने पोलिटिकल अवेयरनैस आ चुकी है। ठीक है, अच्छा तुम कह रहे हो कि जनाब जो पाकिस्तान है वो उन्होंने कह रहे, पाकिस्तान कह रहे, पाकिस्तान कह रहे, मीडियन जान दे उत्थे क्यों पाबंदी लगी हुई है? अंदरूनी हालात देख लवे, उसके बाद इंडिया की फिक्र कर लवे। अंदरूनी हालात इंडिया दे विच जी देख लो, इंडिया दी शहीद वो तो भी कश्मीर वैली, अपने स्टैटिस्टिक्स ठीक करो, कश्मीर वैली दी 90% तक जिहड़ी आबादी वो मुस्लिम है। ठीक है, लद्दाख विच बुद्धिस्ट है, दूजा जम्मू कश्मीर विच उत्थे हिंदू कम्युनिटी है। ठीक है, उत्थे लोकल मुसलमान नु शहीद कह रहे हैं, पाकिस्तान मुस्लिम बचदे आ, मुस्लिम होण दा मतलब ए नहीं कि सारे पाकिस्तानी जाना चाहुंदे आ, जिहड़े बहुत ही आबादी मुस्लिम दी है, चाहे हैदराबाद होवे चाहे यूपी होवे, इहदा मतलब ए नहीं फैजल जी इक वारी मैं सारे नु टोकना चाहूंगा, दिलराज जी एंड फैजल जी इक वारी मैं सारे नु टोकना चाहूंगा। आई थिंक मुद्दा जो आ इंडिया ते पाकिस्तान दे विच आ, हाँ धर्म की आड़ च लैके लोगों वरगलाया जा रहा वा, दोवें कंट्रियां शायद अपना फायदा कढ़न वास्ते कोशिश कर रही ने। मान साहब हुने कह रहे सी कि इंडिया की इंडिया कश्मीर दे विच इन्ने लोगों मारिया क्यों जा रहा है, पर मान साहब किहड़ी कंट्री विच उत्थों दे लोगों उत्थों की पुलिस द्वारा नहीं मारिया जाता? अमरीका की गल कर लीए, थोड़े दिन पहले तुहानू पता है की होया सी, सिर्फ हाँ जी इस चीज से इंडिया से ब्लेम करना कि उत्थे मारिया जा रहा, पर यह तो देखो उत्थे किन्ने टेररिस्ट एक्टिवेट ने जिन्हों फॉरन कंट्रीज फंड कर रही ने, हरप्रीत जी ये कहना चाहना है, एक मिनट मैनू दियो, मैं ये कहना चाहना भी जो अज कश्मीर दे विच उत्थे फायरिंग भी हो रही है, बंदे भी मारे जा रहे हैं, और जिस दिन साढ़े गुआढ़ हरियाणे दे विच जाटा ने उत्थे बलात्कार किए साडियां धीआं भैणां दे नाल, उन्होंने इन्ना नजायज काम किया है, उस वेले मिलटरी कितने गई सी, उस वेले पुलिस कितने गई सी, उस वेले फायरिंग क्यों ना हुई? उत्थे जिहड़ी घट गिणतियां उत्ते फायरिंग हुंदी आ, जिहड़ी मेजोरिटी आ उहदे उत्ते कोई फायरिंग नहीं करता है। मान साहब किहड़ियां गल्लां करदे पए हो, जदों उत्थे जम्मू कश्मीर विच कश्मीरी पंडितां नूं पक के बाहर सुट लिया गया सीगा, की ओह घट गिनती सीगे, उहनां बारे तां कोई नहीं बोलदा। जिहड़े कश्मीर दे विच सिख रहिंदे उहनां दी गल क्यों नहीं करदे हैगे? आ 36 सिंहपुरा दे विच जिहड़े, मान साहब मेरी गल सुणो, उस तों बाद अपना जवाब दिओ। मेरी गल सुणो पहलां तुसीं, जदों 36 सिंहपुरा दे विच सिंह मारे सीगे बिल क्लिंटन दे जाण दे उत्ते, उन्हां दा अज तक तुसीं हिसाब क्यों नहीं मंगिया हैगा? तुसीं केड़े हिंदू जिहड़े मारे गए हैगे आ, तुसीं उन्हां दा हिंदुआं दा तुहानूं फिकर आ, सिखां दा फिकर नहीं हैगा? सिख जदों कश्मीर दे विच मरदे हैगे आ, धर्म नूं लै के आउंदे आ असीं सारे लोग, तुसीं सारे धर्मां दी गल करो, जिथे जिथे जिहड़ी जिहड़ी प्रॉब्लम हैगी आ, चाहे सिख होवे, चाहे हिंदू होवे, चाहे क्रिश्चन होवे, चाहे मुस्लिम होवे, क्यों नहीं गल कीती जांदी? कुछ नौजवानां ने सर गल सारिआं दी, भारत माता की जय दे नारे लाए सीगे, उन्हां नूं उत्थे बैन कर दित्ता गया सी, उन्हां नूं हिलण नहीं दित्ता गया सीगा, उदों तुसीं क्यों नहीं बोले? गल सारियां दी हो रही है, लेकिन ये भी तो देखो ना, प्रोसिक्यूट केड़े हो रहे, जेड़ी भी माइनॉरिटी है वो ज्यादा हिट हो रही है। फैजल साहब एक गल दसो, अजीत जी फिर मैं तुहानू दूजा भी कहा सी, दूजे भी पैनलिस्ट उन्होंने भी मौका दो प्लीज।
सीपी सिंह जी, सीपी सिंह जी, आई थिंक उन्होंने कुछ ऑडियो नहीं जा रही। सबदीश जी, हेलो। हाँ जी, हाँ जी, हर्षित जी, हर्षित जी, हेलो। हाँ जी सर, सीपी सिंह जी, सर सही जी, मेरा एक क्वेश्चन आया थोड़े तो नहीं नहीं सीपी सिंह जी, क्वेश्चन नहीं पूछने, प्लीज क्वेश्चन नहीं पूछने, अपने कमेंट जरूर दो। मैं वो सर कमेंट नहीं, उन्होंने तो देखो कोई क्वेश्चन नहीं पूछे, उन्होंने तो देखो कोई क्वेश्चन नहीं पूछे, तुसी क्वेश्चन नहीं पूछने, अपने कमेंट दो। सर क्वेश्चन, हर्षित जी क्वेश्चन नहीं पूछा, उन्होंने एक गल कही थी कि कश्मीर के ऊपर इंडिया का की हक है, इंडिया को की दस्तावेज है कि साडा कश्मीर है। मैं यही सिर्फ मतलब एक क्लियरिफाई करना चाहता कि पाकिस्तान को की है कि वो पाकिस्तान का कश्मीर है। सबदीश जी, सर जी उत्थे वोटिंग करा लो, पाकिस्तान दे पहले दिन दा कह रहे हो ते वोटिंग करा, इससे गल तुसी इतने डरे हुए हैं। अच्छा एक सेकंड, तुसी गल कीती है पाकिस्तान दा की, हुण मैंने तुहानू जवाब दे दियो, मैं तुहानू बड़ा प्रिसाइज जवाब दांगा। पाकिस्तान दा वोटिंग करवा लो, बिल्कुल बिल्कुल, पाकिस्तान दा कश्मीर ते ओही हक है जिहड़ा पिछले दिनों नरेंद्र मोदी ਉੱਥੇ ਗਏ ਨਾ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਚੋਂ, ਠੀਕ ਹੈ, ਸ਼ੇਖ ਹਸੀਨਾ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਵਾਰਡ ਲਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਸ ਟਾਈਮ ਮੁਕਤੀ ਬਾਨੀ ਤਹਿਰੀਕ ਨੂੰ ਫੁੱਲ ਟਾਈਮ ਸਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਬਣ ਗਈ 1971 ਵੀ, ਠੀਕ ਹੈ, ਹਿੱਸਾ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਸੀ ਨਾ। ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਸ ਬੇਸ ਤੇ ਅਵਾਰਡ ਲਿਆ ਸੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉੱਥੇ ਆਪਣੀਆਂ ਫੌਜਾਂ ਭੇਜੀਆਂ ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੋ ਹਿੱਸੇ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਇੰਡੀਆ ਕੋਲ ਕੀ, ਇੰਡੀਆ ਕੋਲ ਕੀ ਬੇਸ ਸੀ? ਰੈਜ਼ੋਲੂਸ਼ਨ ਪਾਸ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ 1948 ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਛੱਡਦੇ, ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਰੋਜ਼ ਬੰਬ ਬਲਾਸਟ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਸ਼ਰੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵਾ ਉੱਥੇ, ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਮਾਮਲੇ ਛੱਡ ਕੇ। ਅੱਛਾ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਮਾਮਲੇ ਜਿਹੜੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਕਮਿਊਨਿਸਟ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਫਾਇਆ ਕਰ ਲਿਆ, ਕਿ ਮੈਂ ਦੱਸਾਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਇਲਾਕੇ ਨੇ ਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਆਰਮੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ। ਇੰਡੀਆ ਕੋਲ ਟੈਰਰਿਸਟ ਬੇਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ, ਇੰਡੀਆ ਤੇ ਆਰਮੀ ਕਿਉਂ ਕਰਵਾਏਗਾ? ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋਲ ਪ੍ਰੋਪਰ ਟੈਰਰਿਸਟ ਬੇਸ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਤੇ ਜਾਂ ਸੋ ਕਾਲ ਸਾਡਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਉਸ ਤੇ ਐਕਟੀਵਿਟੀਜ਼ ਕਰਵਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇਨਵੋਲਵ ਕਰੀਏ। ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਕਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਆ ਪਹਿਲਾਂ ਹਿੰਦੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਉਹ ਦਬਾਏ ਜਾ ਰਹੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਕਰ ਲਓ। ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਰਰਿਸਟ ਸੀ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣ ਗਿਆ। ਤੁਸੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ? ਹਾਂ ਜੀ, ਇੰਡੀਅਨ ਸੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਯਾਰ? ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਸੀਂ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾ ਲਾਂਗੇ, ਅਸੀਂ ਤਿਆਰ ਆ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ, ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮੈਜੋਰਟੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪੁੱਛਤਾ ਲਓ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ ਕੌਣ ਹੋ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਅਸੀਂ ਕੱਲ੍ਹ ਉੱਤੇ ਚਾਹੇ ਬੰਦਾ ਹੋਵੇ, ਮੈਰਿਟੀ ਸ਼ਰਮਚਾਰ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਆਪ ਗਲਾਮ ਆ ਉੱਤੇ। ਜੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਨੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਤੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਕਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਜੇ ਉਹ ਕੋਈ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਲਕ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਕਿਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ? ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਨੇ ਚਾਈਨਾ ਨੇ ਉਹਦਾ 5000 ਸਕੁਏਅਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਰੇਲਵੇ ਲਾਈਨ ਕੱਢਣ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਜੇ ਮੁਲਕ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਕਸ਼ਮੀਰ ਆਜ਼ਾਦ ਮੁਲਕ ਹੈ, ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਆਜ਼ਾਦ ਹੱਥ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਨ ਦੋ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੌਣ ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਹੈਗਾ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦਾ, ਇੰਡੀਆ ਵਾਲੇ ਇੰਡੀਆ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਛੱਡ ਦੇਣ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਛੱਡ ਦੇਣ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰ ਦਿਓ ਵੀ ਉਹ ਕੀ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ, ਆਪੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰ ਲਓਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਅਸੀਂ ਵੋਟਿੰਗ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਰਾਉਣ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਨਿਕਲ ਜਾਓ ਉੱਥੋਂ,
इंडिया वाले इंडिया निकल जाए पाकिस्तान उत्तों निकल जा कश्मीर अपने आप आजाद हो अपने आप ही डिसाइड करे भी असं की करना है फाइनल जी सर जी तुसी मेरे तो सवाल किया पाकिस्तान तैयार है वोटिंग वास्ते पाकिस्तान हो जाएगा आर्मी निकल जाएगी इंडियन आर्मी निकल जाएगी कश्मीर चो तुसी इतने बंदे बैठे हो अपनी गवर्नमेंट दी बेहाल कोई बंदा गल कर सकता है कि निकल जाएगी फैसल जी मैं यूएन का मता पढ़ता इंडियन आर्मी ने एज पर यूएन का मता सी ना मुताबिक नहीं निकलना मिनिमम फोर्सिस से जाना वा पर उत्थे रेजोल्यूशन जे तुसी यूएन दे मते दी गल कर रहे हो इंडिया ने ही करना वा सर जी केड़ियां गल्लां कर रहे हो तुसी उत्थे उलांघ दियो आजाद अपना उत्थे जेड़े इंडिपेंडेंट इंडिपेंडेंट सर तुसी मैनू ईमेल आईडी दो मैं तुहानू यूएन दा रेजोल्यूशन ईमेल कर दिंदा पढ़ लियो फिर आ जाओ रेजोल्यूशन अपनी गवर्नमेंट नू भेजो मैं बिल्कुल नहीं भेजो सर तुहानू गवर्नमेंट नू भेजो सर मैं तुहानू यूएन दी वेबसाइट दा लिंक ते मेरे को डाउनलोड जो पीडीएफ सर जी ए अपनी गवर्नमेंट नू भेजो गवर्नमेंट तुहाडी मंगी नहीं रेजोल्यूशन नू अपने स्टैटिस्टिक्स ठीक करो वो तो हमेशा कहते हैं कि कश्मीर तो साडा टूट आ गया तो अभी कश्मीर उत्ते कोई असी कुछ भी नहीं करवाना रिफरेंडम कुछ भी नहीं करवाना इंडिया इन्ना भी नहीं कह सकता साडा अटूट अंग आ तुसीं तां अपने वाले नां आजाद रख लिया एटलीस्ट इंडिया नूं अटूट अंग ते कहन दो दिलराज जी अटूट अंग होवे ते कहन दे भी है ना 60 साल तो उत्ते हो गए ठीक है हुण तक इंडिया अटूट अंग बना सकिया है अजे तक इंडिया उत्ते लुल्ली लंगड़ी हुकूमत कर रही है थ्री ओदा अटूट अंग कौन है पाकिस्तान बांग्लादेश या फिर चाइना नहीं असि तुहानू दस्या वा तुसी अपनी कैपिटल किहनूं रखनी है असि तुहानू आख्या बलूचिस्तान च की करना वा तुसी कीता है बांग्लादेश दे वेरी क्यों उत्ते मुक्ति बानी च अपने आर्मी आर्मी भेजी सी इंडिया ने पाकिस्तान सी ना मशरकी पाकिस्तान मगरबी पाकिस्तान क्यों इंडिया ने भेजी सी सिर्फ इस गल दा जवाब दे दियो बस ਕਿੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਜੋ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਸ ਬੇਸ ਤੇ ਆਰਮੀ ਭੇਜੀ ਸੀ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਹੋਣਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਇਹ ਬਾਅਦ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੈਰਰਿਜ਼ਮ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰਨ ਦਾ ਸਰ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਉਹਦਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਸ ਬੇਸ ਉੱਤੇ ਆਰਮੀ ਭੇਜੀ ਸੀ ਕਿਹੜੇ ਤੱਕ ਛੱਡਿਆ ਜਾਏਗਾ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਜੋ ਕਿਸ ਬੇਸ ਉੱਤੇ ਆਰਮੀ ਭੇਜੀ ਸੀ ਇਹ ਦੱਸੋ ਉਹ ਸਰ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ ਨੂੰ ਵਧਾਉਂਦਾ ਪਿਆ ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਏ ਜੋ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛਦੇ ਜੋ ਕਿਉਂਕਿ ਦੈਟ ਵਾਸ ਪਾਰਟ ਆਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਐਟ ਦੈਟ ਟਾਈਮ ਇੰਡੀਆ ਇਨਫਿਲਟ੍ਰੇਟ ਕੀਤਾ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸਰ ਥੋੜਾ ਜਾਗੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਉਹ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਹੈ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਚਾਹੀਦੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਲੈ ਲਈ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਛਾ ਇੰਡੀਪੈਂਡੈਂਸ ਚਾਹੀਦੀ ਇਹ ਗੱਲ ਫਿਰ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਕੋਲੋਂ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਕਿਉਂ ਸ਼ਹੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋਲੋਂ ਕਿਉਂ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੇ ਜੋ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰਦੇ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਉੱਤੇ ਨਾ ਜਾਓ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਤੇ ਬੈਨ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਟੈਰੋਰਿਸਟ ਕੈਂਪ ਬੰਦ ਕਰੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਐਲਾਨਾ ਫਸਵਾੜਾ ਬੰਦ ਕਰੋ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਅੰਤਿਮ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਸੋਲਵ ਹੋ ਜੂਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਕਿਹੜਾ ਟੈਰੋਰਿਸਟ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ ਵਧਾਉਂਦਾ ਵਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਝੂਠਾ ਸਾਬਿਤ ਹੋ ਸਰ ਪਾਲਿਸੀਜ਼ ਗਵਰਨਮੈਂਟਸ ਦੀਆਂ ਦੁਨੀਆ ਅੱਗੇ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਟੈਰੋਰਿਸਟ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ ਤੇ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟੈਰੋਰਿਜ਼ਮ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਨਾ ਪਿਆ ਵਾ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਹੱਲ ਨਿਕਲਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਨਾ ਹੀ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਕੋਲ ਨਾ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਨਾ ਹੀ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਸਰ ਗੱਲ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਬੰਦੇ ਕੋਲ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਨਿਕਲਣਾ ਤੁਸੀਂ ਟੈਰੋਰਿਜ਼ਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਟੈਰੋਰਿਜ਼ਮ ਉੱਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਕਿਸੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰ ਲਓ ਹੁਣ ਇਹ ਦੱਸੋ ਫਰਾਂਸ ਵਾਲੇ ਕਿਹੜਾ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕੀਤਾ ਫਰਾਂਸ ਤੋਂ ਬੰਦ ਮਾਕੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਬੈਲਜੀਅਮ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਬੰਦ ਮਾਕੇ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਫੈਜ਼ਲ ਸਾਹਿਬ ਮਾੜਾ ਜਿਹਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਓ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਅੱਜ ਸੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਜੋ ਟੈਰਰਿਸਟ ਭੇਜਦੇ ਆ ਨਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੇਲਾੜਾ ਫਸਰੋਣਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਅੱਛਾ ਉੱਥੇ ਟੈਰਰਿਸਟ ਰਹਿਣ ਤੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਣ ਲਿਓ ਇਹ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨ ਦਿਓ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਟੈਰਰਿਸਟ ਤੁਸੀਂ ਕੌਣ ਹੋ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਨ ਵਾਲੇ Who are you to decide? ਉੱਥੇ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਜਾਣ ਦਿਓ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਕਰੂੰਗਾ ਪੜ ਕੇ ਫਿਰ ਡਿਬੇਟ ਕਰ ਲਿਆ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਕੇ ਅੱਛਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰ ਲਈ ਹੈ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਦੁਨੀਆ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅੱਛਾ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ 7 ਲੱਖ ਆਰਮੀ ਭੇਜ ਕੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਤੇ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਬਣਾ ਸਕੋਗੇ ਅਰੇ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਸਾਡੇ ਇੰਟਰਨਲ ਮਾਮਲੇ ਦੱਸਣ ਵਾਲੇ ਕੌਣ ਹੁੰਦੇ ਜੋ ਅੱਛਾ ਹੁਣ ਇੰਟਰਨਲ ਮਾਮਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਤੇ ਸੰਭੋ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਛਲੇ 68 ਸਾਲ ਚ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰੂਲ ਰਿਹਾ ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਰੂਲ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਲੂਚਿਸਤਾਨ ਚ ਬਾਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਚ ਕੀ ਹੋਣ ਰਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਬਲੂਚਿਸਤਾਨ ਚ ਜੋ ਕੁਝ ਕਰਵਾ ਰਹੇ ਇੰਡੀਆ ਕਰਵਾ ਰਿਹਾ ਮਾਮਲੇ ਦੇਖੋ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜੀ ਪਹਿਲਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਬਲੇਮ ਕਰ ਲਓ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਣਾ ਇੰਡੀਆ ਦਾ ਮਨ ਸੰਭਾਲ ਲਓ
ਇੰਡੀਆ ਇੰਡੀਆ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹ ਗੱਲ ਕਰੋ ਤੇ ਪਿੱਛੇ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਸਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਕੀ ਕਰੋਗੇ ਕਿੱਥੋਂ ਬਿੱਲਿਆਂ ਨੇ ਕਿੱਥੋਂ ਫੜਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਹਾਂਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨਾਲ ਕੰਪੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ गुलाम किन्ना क चर रहना है मैं दसो तुसी जेड़ी तुसी हिंदुस्तान दी शाही जिंदगी जींदे पए ते खालसा दे नाम ते लोकां नूं खराब करदे पए हो पता नहीं किदां दे लड़दे पए हो मैनूं तां समझ नहीं आता जिन्ने लड़ना हुंदा इत्थे आके लड़ो जिन्हां लोकां ने काम कराया सी ना उन्होंने उस तो बाद 15 साल राज करन दी भी इजाजत देती पंजाब दे लोकां ने उन्होंने सारे ही पग्गां वाले बथेरे राज करांदे उन्हां तों नहीं सर कर की रहे हैं सिर्फ जवानी गल तो ऐसा हो गया ऐसा हो गया इस हो गया कुछ नहीं हो रहा ना असी असी तो करते जिन्ना सत्य होंदा हैगा जेड़े जेड़े उन्होंने पिछे थले लग के उन्होंने बोली बोलते हैं इन्हों पुछो ये की करते हैं हिंदुस्तान की सरकार मुसलमान हो डिबेट कर लांगे पर अज समा इजाजत नहीं दिंदा कि असीं गलबात नूं अगे लैके चलिए मान साहब फैजल जी तुसीं साडे नाल जुड़े सबदीश जी अजीत जी सीपी सिंह जी तुहाडे सब दा शुक्रिया उम्मीद करदे हां तुहानूं साडी अज दी कोशिश पसंद आई होगी हर पासे दे पक्ष तुहानूं सुनन नूं मिले साडे शो वास्ते सजेशन सुझाव हमेशा तुसीं फोन ईमेल अते व्हाट्सएप ते साडे नाल सांझे कर सकदे जो इत्थे सानूं सारयां नूं दो इजाजत धन्यवाद।